दोस्तों ये स्प्लिट ऐसी है, इसको लीकेज है इसके अंदर, इसका भी इसको खोल कर रिपेयर करेंगे। अभी मैं फ़िलहाल इसके पाइप को खोल रहा हूँ, पाइप के जो नट है वो निकाल रहा हूँ। ये एसी स्प्लिट एक 1.5 टन का एसी है, मैं एडजस्टेबल रेंच की मदद से इसको खोल रहा हूँ। आपने भी कभी खोलना हो तो ये इसका एडजस्टेबल रेंच है, इसको डाल के उल्टे हाथ पे घुमाना है तो ये आपका खुल जाएगा नट। पहले बड़े वाला खोलना है, फिर छोटे वाला। पहले गैस जो है ना, गैस बैक करनी है, फिर उसके बाद खोलना है। ये अभी मेरा नट खुल गया है। थोड़ी सी चूड़ियाँ ये अटक रही है, मैं भी होप खुल गया। हाँ खुल गया है। ये टिटानस का एसी है। अभी दूसरा खोल रहे हैं, छोटे वाला नट। आपको कोई भी ऐसी इंफॉर्मेशन वीडियो चाहिए हो तो मेरा चैनल सब्सक्राइब करें, लाइक करें, सब्सक्राइब करें। दूसरा भी खुल गया है, थोड़ा सा